डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम अक्सा हनीफ है और ये मेरा टाइपिंग का पहला टेस्ट है। जी अक्सा बेटा, एक क्वेश्चन भी हमने आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है। डॉक्यूमेंट। यस जी, शाबाश। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें आप टाइप करना। वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को डॉक्यूमेंट कहा जाता है। जी वेरी गुड। यस बेटा, बिल्कुल ईजी हो के आपने टाइप करना है। अभी हम देखते हैं कि क्या स्कोर आपके आते हैं। यस जी, वेरी गुड अक्सा बेटा, शाबाश। आपका स्कोर है 52। वेरी गुड जी। इस हिसाब से आपको 25 में से 25 नंबर पूरे दिए जा रहे हैं। 50 से ये ऊपर स्पीड है। ठीक है जी, थैंक यू।